Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today I am here to unbox the lapel mic. ये देख सकते हो आप, मैंने इसे अमेज़ोन से मंगवाया है एंड ये मुझे अंडर 400 के बजट में मिला है। 400 के बजट में सबसे बेस्ट लेपल माइक है ये आपके लिए। एंड इसका यूज़ होता है जैसे आप कोई वीडियो एडिट कर रहे हो तो उसे वॉइस ओवर देने के लिए, या फिर आप आउटडोर में शूट कर रहे हो तो शूट के दौरान आप जैसे नॉर्मल जो फ़ोन का माइक्रोफोन होता है या फिर कैमरे का माइक्रोफोन होता है उससे इतनी अच्छी रिकॉर्डिंग नहीं होती है, तो इसलिए इसका यूज़ करते हैं लोग। इसे आप अटैच भी कर सकते हैं अपने कॉलर के साथ और फिर आप नॉर्मल रिकॉर्ड कर सकते हो अपनी वॉइस को। तो इससे वॉइस की क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है एंड बैकग्राउंड नॉइसेस भी कैंसिल होती हैं। एंड ये देख सकते हैं मैंने इसे ओपन कर लिया है बॉक्स को, इसके पैकेट को। एंड देखिए ये अंदर आपके सामने इसका पैकेट है लेपल माइक का। एंड मुझे ये कुछ लेदर की तरह दिख रहा है अंदर इसका पाउच। हाँ, ये लेदर का पाउच ही है लेकिन प्योर लेदर नहीं बोल सकते हैं इसे, नॉर्मल जैसा होता है ना आर्टिफिशियल लेदर, उसी उसी तरह का है ये। एंड ये देख सकते हो आप, इसे ओपन करते देखते हैं अंदर माइक कैसा दिखता है। एंड जो कैमरा सेट कर लेता हूँ मैं चलिए ये देखिए, ये इसके अंदर और कुछ नहीं है, बस ये पैकेट है एक, ये माइक है सामने हमारे। चलिए इसको ओपन करते हैं, देखते हैं माइक किस तरह दिखता है माइक। एंड ये है पेपर माइक। ये देखिए इसकी जो क्लिप है जिसको आप अटैच कर सकते हो अपनी शर्ट के साथ, मेटल की ये बनी हुई है। एंड ये इसके ऊपर स्पंज है जिससे कि साउंड में क्लैरिटी आती है, थोड़ी फ़िल्टर होके आती है। एंड ये इसका माइक है, मेटल का है माइक अंदर पूरा, बाहर प्लास्टिक है, अच्छा प्लास्टिक है। एंड ये इसकी जो जैक है वो 3.5 mm गोल्ड प्लेटेड है, अच्छी बात है ये। एंड इसकी जो वायर है, वायर भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी लंबी वायर है। लेकिन अभी मैं खोल रहा नहीं हूँ उसको, लेकिन मैंने देखा है बाद में खोल के इसको, तो 1.5 मीटर की वायर है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड फ्रेंड्स यही था अनबॉक्सिंग इस लेपल माइक का। मेरे हिसाब से तो 400 रुपये के बजट में सबसे बेस्ट माइक है ये। अगर आप लेना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड डू वट एवर यू वॉन्ट माई लवली फ्रेंड्स।